स्टूडेंट्स, आई एम पुनीत फ्रॉम प्रभ कृपा क्लासेस। आज का हमारा चैप्टर है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। आज हम इसका लेक्चर नंबर 2 करेंगे। तो देखते हैं इस लेक्चर में हम आज कौन कौन से क्वेश्चंस को कवर करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, लेग्यूमिनस प्लांट्स डू नॉट रिक्वायर नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स, व्हाई। क्वेश्चन नंबर 2 है, Why farmers in northern India grow legumes as fodder in one season and wheat in the next season? Question number 3rd hai, define animal husbandry. Give some examples of animal husbandry. Question number 4th hai, you may have seen grains kept on the terrace. Can you suggest a reason or why is it necessary to dry grains before storing them? Question number 5th hai, what do you mean by a crop? Give examples. 6th, define cream crops. Question number 7th, define rabi crops. Question number 8th, what is seed drill? Question number 9th, what is soil fertility? Question number 10th, despite favorable climatic conditions, a farmer's crop failed to give good yield. Give the possible reasons for this. Question number 11th, what are organic foods? Question number 12th, what do you mean by harvesting? Question number 13th, what are weeds? How the seeds of weeds spread? Why their removal is necessary? Question number 14th, what do you mean by winnowing? Then question number 15th, what do you mean by granaries? To start karte hain, question number 1, leguminous plants do not require nitrogenous fertilizers, why? Answer: leguminous plants do not require nitrogenous fertilizers because leguminous plants have the same effect on the field as adding nitrogenous fertilizers in the field. Leguminous plants have nitrogen fixing bacteria in their root nodules. These bacteria fix atmospheric nitrogen into nitrogenous compounds. These compounds can be used by plants easily to increase the crop yield. Example of leguminous plants are peas, beans, peanuts. यहाँ पर हमारे सामने क्वेश्चन है कि leguminous plants को नाइट्रोजन वाले फर्टिलाइजर्स की जरूरत क्यों नहीं होती। आंसर है कि leguminous plants को नाइट्रोजन वाले फर्टिलाइजर की जरूरत इसलिए नहीं होती क्योंकि ये जो प्लांट्स होते हैं इनका फील्ड पर वही इफेक्ट होता है जो कि नाइट्रोजन वाले फर्टिलाइजर का होता है। लेग्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं उनमें उनकी जो रूट होती हैं उनमें रूट नेड्यूल्स जो होती हैं वहां पर नाइट्रोजन फिक्सिंग करने वाले बैक्टीरियाज होते हैं जो क्या करते हैं एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर देते हैं नाइट्रोजिनियस कंपाउंड्स में। और ये जो कंपाउंड्स हैं नाइट्रोजन वाले ये क्रॉप की यील्ड को बढ़ाने में मदद करते हैं। कुछ एग्जांपल्स हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स की, जैसे मटर, बीन्स, पीनट्स। लेग्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट कहे जाते हैं वो इसलिए क्योंकि उनके वह जो होते हैं प्लांट्स उनमें रूट नेड्यूल्स जो होती हैं उनमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं और ये जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं इनके कारण ये क्रॉप रोटेशन में बहुत अच्छा रोल अदा करते हैं ये जो प्लांट्स हैं क्योंकि इन बैक्टीरियाज के कारण सॉइल को नाइट्रोजन मिलती रहती है। इसलिए जब क्रॉप रोटेशन होती है तो इससे जो सॉइल है उसको नाइट्रोजन जो है मिलती रहती है। इसलिए जो लेग्यूम्स हैं वो क्रॉप रोटेशन में बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, व्हाई फार्मर इन नॉर्दर्न इंडिया ग्रो लेग्यूम्स एज फॉडर इन वन सीजन and wheat in the next season? So answer: this practice of growing leguminous and non-leguminous crops alternatively in the same field is known as crop rotation. This practice is followed to improve the fertility of the soil. When we grow crops like wheat, cereals, etc., it reduces nitrogen from the soil. So leguminous crops are grown alternatively after these crops to maintain the nitrogen level of the soil. The leguminous plants fix atmospheric nitrogen to be used by the plants. हमारे सामने क्वेश्चन है
कि नॉर्दर्न इंडिया के जो फार्मर्स हैं वो एक सीजन में लेग्यूमिनियस प्लांट्स को ग्रो करते हैं और दूसरे सीजन में जो नेक्स्ट सीजन होता है उसमें भी, ऐसा क्यों करते हैं? वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जब वे एक बार वीट या दालें अपनी फील्ड्स में ग्रो करते हैं, इससे जो सॉइल का नाइट्रोजन लेवल है वो सॉइल में कम हो जाता है, इसलिए वे लेग्यूम्स को अपनी फील्ड में नेक्स्ट सीजन में ग्रो करते हैं, जिससे कि सॉइल का नाइट्रोजन लेवल मेंटेन हो जाए। क्योंकि ये जो लेग्यूम्स होते हैं, लेग्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं, वे जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होती है उसको यूज करते हैं, क्योंकि उनके अंदर रूट नेड्यूल्स जो होते हैं उनमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज होते हैं। थर्ड, डिफाइन एनिमल हस्बेंड्री, गिव सम एग्जांपल्स ऑफ एनिमल हस्बेंड्री। आंसर, अ लार्ज नंबर ऑफ फार्मर्स इन इंडिया डिपेंड ऑन एनिमल हस्बेंड्री फॉर देयर लाइवलीहुड। एनिमल हस्बेंड्री इज ए ब्रांच ऑफ एग्रीकल्चर व्हिच इज कंसर्न्ड विद रियरिंग एंड ब्रीडिंग ऑफ एनिमल्स। एग्जांपल ऑफ एनिमल हस्बेंड्री आर beekeeping, horse breeding, raising cattle, dog breeding, pig farming. The animals are raised for meat, fiber, milk, eggs or other products. Animals are also raised for sport, pleasure and research. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि एनिमल हस्बेंड्री किसे कहते हैं और उसकी एग्जांपल्स क्या हैं? हमारे देश में, इंडिया में बहुत से फार्मर्स जो हैं वो एनिमल हस्बेंड्री पर डिपेंड करते हैं ताकि उनका जीवन यापन यानी कि लिवलीहुड चल सके। एनिमल हस्बेंड्री है क्या? ये एग्रीकल्चर की एक ब्रांच है जो एनिमल्स की रियरिंग यानी कि उनको पालन पोषण से रिलेटेड है, एनिमल्स को पालने के संबंधित है। एनिमल हस्बेंड्री की कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे मधुमक्खी को पालना, हॉर्स ब्रीडिंग, डॉग ब्रीडिंग, कैटल को रेज करना या पिग फार्मिंग। ठीक, ये जो एनिमल्स को रेज किया जाता है वो इसलिए रेज किया जाता है ताकि उनसे मीट की प्राप्ति हो या उनका फाइबर मिले या उनसे दूध, अंडे और अदर प्रोडक्ट्स उनसे मिल सकें। एनिमल्स को इसलिए भी रेज किया जाता है या पाला जाता है ताकि वे स्पोर्ट्स के काम आ सकें या प्लेयर के या रिसर्च के काम आ सकें। यहाँ आपके सामने एनिमल हस्बेंड्री में ये ऊपर दिए हुए हैं कि ये प्रोडक्ट्स हमें एनिमल्स से मिलते हैं और ये डिफरेंट टाइप के एनिमल्स आपके सामने जो हम यूजुअली आमतौर पर पालते हैं उनकी फोटो दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, यू मे हैव सीन ग्रेन्स केप्ट ऑन द टेरेस, कैन यू सजेस्ट अ रीजन और व्हाई इज इट नेसेसरी टू ड्राई ग्रेन्स बिफोर स्टोरिंग देम। आंसर, द व्हीट ग्रेन्स आर केप्ट ऑन द टेरेस टू गेट देम ड्राई इन द सनशाइन बिफोर स्टोरिंग। It is necessary to keep the wheat grains in the sun because the moisture content in the food grains promotes the growth of fungus and molds on the grains which damages them. यहाँ हमारे सामने क्वेश्चन है कि आपने शायद देखा हो कि लोगों ने घरों की छतों पर या टेरेस पर कई बार ग्रेन्स रखे होते हैं, या ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि ग्रेन्स को स्टोर करने से पहले ड्राई क्यों किया जाता है। तो आंसर है कि वीट ग्रेन्स को घरों की छतों पर या टेरेस पर इसलिए रखा जाता है ताकि वो सनशाइन में, सूर्य की धूप में वो सूख जाए। जब उनको स्टोर करना होता है, अगर हम उनको ऐसे ही स्टोर कर दें तो हो सकता है उनके अंदर, फूड ग्रेन्स के अंदर कुछ मॉइस्चर हो, जिससे क्या होता है उन फूड ग्रेन्स में फंगस या मोल्ड्स होने का खतरा होता है और वो डैमेज होने का खतरा होता है। अगर हम उनको प्रॉपरली सुखा कर स्टोर करते हैं तो इनसे जो है उनके जो फंगस होने का या खराब होने का खतरा जो है वो कम हो जाता। Next, what do you mean by a crop? Give examples. Answer: When plants of the same type are grown and cultivated at one place on a large scale, it is called a crop. For example, crop of wheat means that all the plants grown in that place are that of wheat. यहाँ पर हमारे सामने क्वेश्चन है कि क्रॉप किसे कहते हैं? जब एक ही तरह के प्लांट्स एक ही फील्ड में एक ही समय में ग्रो किए जाते हैं तो इसको क्रॉप कहते हैं। सपोज एग्जांपल के तौर पर है कि अगर हम सिर्फ वीट को ग्रो करते हैं फील्ड में तो हम क्या कहेंगे कि क्रॉप जो है सारी की सारी वीट की है। ठीक है, डिफाइन थ्री क्रॉप्स। आंसर, द क्रॉप्स दैट आर सोन इन रेनी सीजन आर कॉल्ड समर क्रॉप्स और खरीफ क्रॉप्स।
These are sown in June to July and harvested at the end of monsoon season, October to November. Examples of cream crops are paddy, maize and cotton. These crops are dependent on the quantity of rainwater as well as its timings. Too much, too little or rain at the wrong time may waste whole year's efforts of the farmer. Cream crops stand in contrast to the rabi crops which are cultivated during the dry season. Crops को आम तौर पर two types में बांटा जाता है. एक है खरीफ crops और दूसरी रबी crops. पहला हमारे पास question है खरीफ crops. ये जो crops होती हैं, ये rainy season में आम तौर पर बोई जाती हैं, sown की जाती हैं. इनको summer crops या खरीफ crops कहा जाता है. ये जून जुलाई में हम sow करते हैं, यानी कि बीजते हैं, और इनकी कटाई जो है वो मानसून के सीजन में होती है, यानी कि अक्टूबर नवंबर में होती है. एग्जाम्पल्स जो हैं खैरिफ क्रॉप्स की वो हैं राइस, मेज, कॉटन, शुगर केन और सोयाबीन. आपके सामने पिक्चर भी दी हुई है सभी क्रॉप्स की. अगर ये जो क्रॉप्स होती हैं ये रेन वाटर पर भी डिपेंड करती हैं और उसके टाइमिंग्स पर भी डिपेंड करती हैं. अगर बारिश बहुत ज़्यादा हो या बहुत कम हो, अगर गलत टाइम पर हो जाए, तो इससे जो फार्मर है उसके सारी मेहनत पर पानी पड़ जाता है, यानी कि सारी फसल उसकी खराब हो जाती है. खरीफ क्रॉप जो होती हैं वो रबी क्रॉप से उलट होती हैं. रबी क्रॉप जो होती हैं वो ड्राई सीजन में कल्टीवेट की जाती हैं. यहाँ एक और बात बता दें कि जैसे याद रखने में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि खरीफ क्रॉप्स में राइस आएगी या रबी क्रॉप्स में आएगी. तो आप देखें कि रबी क्रॉप्स में आर है और राइस में आर है दूसरी तरफ. तो यानी कि रबी क्रॉप्स में राइस नहीं आएगा या खरीफ क्रॉप्स में आएगा राइस. ये दो राइस हो गया, कॉर्न हो गया, ये हम आम तौर पर स्टीम से बनाते हैं, ठीक है ना. खरीफ क्रॉप्स मतलब कि दोनों याद रखने के लिए मैं बता रहा हूँ कि राइस और कॉर्न खरीफ क्रॉप्स की एग्जांपल. तो नेक्स्ट हम चलते हैं. डिफाइन रबी क्रॉप्स. आंसर: द क्रॉप्स दैट आर सोन ड्यूरिंग अक्टूबर और नवंबर एंड हार्वेस्टेड इन अप्रैल और मई इन इंडिया आर कॉल्ड रबी और विंटर क्रॉप्स. Examples of rabi crops are wheat, barley, peas, bajra, gram, mustard, etc. Good rain in winter spoils the rabi crops but is good for kharif crops. अब हमारे सामने क्वेश्चन है rabi crops. ये वह क्रॉप्स होती हैं जो अक्टूबर या नवंबर में बीजी जाती हैं, सो की जाती हैं और इनकी कटाई आमतौर पर अप्रैल मई में होती है इंडिया में. इनको विंटर क्रॉप्स भी कहा जाता है. इनकी एग्जाम्पल है वीट, बार्ले, मटर, बाजरा, ग्राम, चाहे वो सफ़ेद चने हों या ब्लैक चने हों, मस्टर्ड एक्सेट्रा. जो विंटर में अगर अच्छी बारिश हो जाए तो इससे रबी क्रॉप्स खराब हो जाती हैं, पर ये खरीफ क्रॉप्स के लिए अच्छी होती हैं. रबी क्रॉप की एग्जांपल को याद रखने के लिए आप ये याद रख सकते हैं कि जैसे आपने पूड़ी के साथ चने खाने हैं, ठीक है ना, और आटे की बनानी है एक पूड़ी और उसके साथ चने खाने, यानी कि एक वीट हो गया और एक ग्राम हो गया, ठीक है. What is seed drill? Answer: It is a device which sows the seeds in the soil at proper depth and distance. Then it covers them with soil. This method of sowing seeds prevents overcrowding of plants and each plant gets sufficient sunlight, nutrients and water from the soil. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि seed drill क्या है. यहाँ पिक्चर में आपको दिखाई गई है, ये क्या है seed drill. ये क्या है, एक तरह का डिवाइस है जो कि सीड्स को सोइल के अंदर प्रॉपर डेप्थ और डिस्टेंस पर सो करता है. मतलब कि अगर इतनी डिस्टेंस चाहिए तो वो इतनी इतनी डिस्टेंस पर ही, अगर 6 इंच नीचे चाहिए तो वो 6 इंच नीचे ही जमीन में सोइल के नीचे वो बीज को सो करेगा. और उसके बाद में बीज को सो करने के बाद ये जो सीड ड्रिल है वो उस बीज को, जो बीज हम बोते हैं, उसको मिट्टी से यानी कि सोइल से कवर भी कर देता है. ये जो सीड ड्रिल को यूज करके हम बीज को सो करते हैं, इससे ओवर क्राउडिंग ऑफ प्लांट्स नहीं होती. अगर हम सपोज करो हाथ से हम ऐसे ही फेंक देते हैं सीड्स को खेतों में, तो इससे हो सकता है कि एक जगह पर सीड्स ज़्यादा पड़ जाए, ठीक है ना, और किसी जगह कम पड़े. पर अगर हम सीड ड्रिल को यूज करते हैं तो ये प्रॉपर डिस्टेंस पर जो है वो बीज पड़ते हैं और इससे क्राउडिंग ऑफ प्लांट्स नहीं होती और हर प्लांट को प्रॉपर सनलाइट, न्यूट्रिएंट्स और वाटर जो सोइल से मिलना होता है मिलता. What is soil fertility? Answer:
the ability of the soil to provide essential plant nutrients and water to a crop is called soil fertility. The soil fertility can be replenished or regained by crop rotation, multiple cropping, putting manures and fertilizers in the soil, or by keeping the field uncultivated for one or two seasons. हमारे सामने क्वेश्चन है कि सोइल फर्टिलिटी क्या है और इसकी जो डेफिनेशन है ये पहली दो लाइंस में दी हुई है. ये है क्या? जब हम कोई भी फसल जो उगाते हैं सोइल में तो इससे क्या होता है कि समय के साथ साथ इसकी उपजाऊपन जो होता है वो खत्म होता जाता है. उसका उपजाऊपन मेंटेन करने के लिए हम क्रॉप रोटेशन कर सकते हैं. जैसे एक बार नॉन लेग्यूमिनस प्लांट्स उगा दिए, बाद में लेग्यूमिनस प्लांट उगा दिए, या मल्टीपल क्रॉपिंग कर दी. मल्टीपल क्रॉपिंग का मतलब है कि एक ही समय पर डिफरेंट टाइप की क्रॉप्स जो है हम अपने फील्ड में उगाएं, और इसके अलावा हम जो खेतों में मेन्योर्स, जिसे कंपोस्ट मेन्योर्स भी कहते हैं, या फर्टिलाइजर जो फैक्ट्रीज में बनते हैं उनको भी डाल सकते हैं. इससे क्या, और इसके अलावा हम सोइल की फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं, उत्पादकता बढ़ाने के लिए, बल्कि वो उसकी उत्पादकता मेंटेन है उसके लिए हो सकता है हम कुछ समय के लिए या कुछ सीजन्स के लिए, एक या दो सीजन्स के लिए अपने फील्ड में कुछ भी ना उगाएं, उनको ऐसे ही खाली छोड़ दें. ठीक है. 10th, despite favorable climatic conditions, a farmer's crop failed to give good yield. Give the possible reasons for this. Answer: if despite favorable climatic conditions, a farmer's crop failed to give good yield, the possible reasons may be as under. Number 1, he did not use good quality seeds. Number 2, seeds were not sown at appropriate distance. 3rd, weeds were not removed. कई बार ऐसा होता है कि वेदर, कुदरती तौर पर जो वेदर है वह तो ठीक है, पर फिर भी जो फार्मर की फसल थी उसमें अच्छी यील्ड नहीं हुई, यानी कि उसकी बम्पर फसल नहीं हुई, बहुत थोड़ी फसल हुई. इसके कुछ कारण हो सकते हैं. पहला कारण तो ये हो सकता है कि उसने अच्छी क्वालिटी के बीज यूज नहीं किए. ये देखिए आप, बीज जो है खराब किस्म के बीच बीच में. और दूसरा हो सकता है कि उसने प्रॉपर डिस्टेंस पर बीज नहीं बोए. हो सकता है उसने जो है इकट्ठे कहीं जगह फेंक दिए हों, और उनसे क्या होता है अगर इकट्ठे फेंके हों एक जगह पर ही, तो किसी जगह पर कम आ गए, किसी जगह पर ज्यादा आ गए. जिस जगह पर कम थे या जिस जगह पर ज्यादा थे, तो इससे क्या हो गए, इकट्ठे हो गए. तो इससे प्लांट्स जो होते हैं उनको प्रॉपर सनलाइट, वाटर और न्यूट्रिएंट सोइल से नहीं मिलते, और जो अल्टीमेटली जो क्रॉप की प्रोडक्शन है वो कम हो जाती है. नेक्स्ट पॉइंट क्या हो सकता है कि कई बार हमारे खेतों में वीड्स आ जाते हैं, जो अनप्रोडक्टिव प्लांट्स हो, जो अनडिजायरेबल प्लांट होते हैं या जंगली प्लांट होते हैं, वो कुदरती तौर पर हमारे खेतों में उग जाते हैं, बल्कि सो हो बड़े हो जाते हैं, और वो हमारी जो क्रॉप है उसके साथ कम्पीट करते हैं सनलाइट के लिए, वाटर के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए, और हमारी फसल की जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाती है, क्योंकि जो न्यूट्रिएंट्स, वाटर वगैरह है वो हमारी फसल जो हमने आप सो की थी उसको मिलना था, वो हिस्सा जो है वो उससे काफी हिस्सा ये है वीड्स ले जाते हैं. हम अगर उनको रिमूव नहीं करते तो हमारी फसल की प्रोडक्शन का कम होना तय है. 4, inappropriate irrigation of crop. 5, manures and fertilizers were not applied properly and timely. 6, the soil was not plowed and leveled properly. अगर फार्मर की फसल कम हुई है तो इसका एक कारण हो सकता है इन अप्रोप्रिएट इरिगेशन. ये क्या होता है अप्रोप्रिएट इन अप्रोप्रिएट इरिगेशन का मतलब है कि क्रॉप को वाटर देना, पानी सप्लाई करना. अगर हो सकता है ड्राई सीजन चल रहा है, बहुत गर्मी पड़ रही है, तो हो सकता है आपको फसल को पानी ज्यादा देने की जरूरत हो और आपने कम पानी लगा रहे हैं, सुबह शाम नहीं लगा रहे. और ये भी हो सकता है कि आपकी फसल को पानी कम चाहिए और आप उसको ज्यादा पानी दे रहे हैं, जिससे कि क्रॉप की प्रोडक्शन कम हो जाती है. और कई बार क्या होता है कि ये आप देख रहे हैं ऊपर मेन्योर है और ये नीचे फर्टिलाइजर है. ठीक है, हो सकता है कि आपने समय पर अपने खेतों में मेन्योर या फर्टिलाइजर्स को प्रॉपरली या टाइमली नहीं डाला उस खेत में या फार्मर ने. ठीक है, और ये भी हो सकता है कि खेतों में बीज बीजने से पहले आपने अपनी जो फील्ड है उसको प्रॉपरली फ्लो करके बराबर नहीं किया, मतलब कि साइड की लेवलिंग नहीं की, जो खेत है उसको प्रॉपरली लेवल नहीं किया. ठीक है, अगर हम प्रॉपरली उसको प्लो करते हैं, लेवलिंग करते हैं, तो इससे जो होती है सोइल की ओवर टर्निंग हो जाती है 5-6 इंच नीचे तक, और सोइल लूज हो जाती है, जिससे कि जो सीड्स होते हैं वो समय के साथ
प्रॉपरली जर्मिनेट कर पाते हैं। नेक्स्ट, व्हाट आर ऑर्गेनिक फूड्स? आंसर, ऑर्गेनिक फूड इज प्रोड्यूस्ड विदाउट सिंथेटिक पेस्टिसाइड, हर्बिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स, ग्रोथ हॉर्मोन्स एंड सीवेज स्लज। ऑर्गेनिक मीट, पोल्ट्री, एग्स एंड डेयरी प्रोडक्ट्स कम फ्रॉम एनिमल्स दैट आर गिवन नो एंटीबायोटिक्स और ग्रोथ हॉर्मोन्स। ऑर्गेनिक फूड जनरली कंटेन्स हाई लेवल्स ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन सी, जिंक एंड आयरन। ऑर्गेनिक फूड इज एक्सपेंसिव देन कन्वेंशनल फूड बिकॉज द सप्लाई ऑफ ऑर्गेनिक फूड इज लिमिटेड एज कम्पेयर टू डिमांड। प्रोडक्शन कॉस्ट आर हाई बिकॉज ऑफ ग्रेटर लेबर इनपुट्स। दिस पार्ट ऑफ फूड इंडस्ट्री इज बूमिंग। द ऑर्गेनिक फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैव शॉर्टर शेल्फ लाइफ देन द कन्वेंशनल वंस because they are not treated with waxes and preservatives which are supposed to keep them on the shelf longer. People with allergies to foods eat only organic foods. Organic farms are smaller than conventional ones and also take on average more time to produce crops because they refrain from using chemicals and growth hormones used by conventional farms. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि ऑर्गेनिक फूड्स किसे कहते हैं। अगर हम सिंपल भाषा में बात करें कि आमतौर पर हम जो भी कुछ खा रहे हैं वह इनऑर्गेनिक है। ज़्यादातर ऑर्गेनिक फूड क्या होता है? ऑर्गेनिक फूड वह होते हैं जो कि सिंथेटिक यानी कि फैक्ट्रीज में बने हुए पेस्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स या ग्रोथ हार्मोन या सीवेज स्लज की हेल्प से ग्रो किए जाते हैं। अगर ऑर्गेनिक फूड की बात करें तो उसमें ऑर्गेनिक मीट भी आता है, ऑर्गेनिक पोल्ट्री, एग्स और डेयरी प्रोडक्ट्स आते हैं। ये उन एनिमल से प्राप्त होते हैं, ऑर्गेनिक मीट या पोल्ट्री आइटम्स उन एनिमल से जिनको कि कोई भी हम एंटीबायोटिक्स नहीं देते और ग्रोथ हार्मोन्स नहीं देते। उन एनिमल से जो भी मीट या प्राप्त होता है उनको ऑर्गेनिक मीट या पोल्ट्री कहते हैं। ऑर्गेनिक फूड जो होता है उसमें एंटीऑक्सीडेंट्स ज़्यादा होते हैं, विटामिन सी ज़्यादा होता है, जिंक और आयरन भी ज़्यादा होता है। ऑर्गेनिक फूड जो होता है वह दूसरे फीड जो कि आमतौर पर हम खाते हैं कन्वेंशनल फूड उससे ज़्यादा महंगा होता है। क्यों? क्योंकि इसकी सप्लाई जो होती है ऑर्गेनिक फूड की वो बहुत कम होती है और डिमांड ऑर्गेनिक फूड की मार्केट में ज़्यादा है। दूसरी तरफ अगर हम इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट भी बात करें ऑर्गेनिक फूड की वो भी हाई होती है ऑर्गेनिक फूड की, क्योंकि इसमें जो है लेबर इनपुट्स ज़्यादा होते हैं। ठीक है, ये ऑर्गेनिक फूड की जो इंडस्ट्री है ये बूम कर रही है, बूम में ज़्यादा डेवलप हो रही है। ऑर्गेनिक फूड हो गया या ऑर्गेनिक फ्रूट्स हो गए या वेजिटेबल्स हो गई, इनकी शेल्फ लाइफ अगर सपोज करो कोई दुकानदार इसको बेचने के लिए अपने शेल्फ पे रखता है तो उसकी लाइफ जो है शॉर्टर होती है, यानी कि ये फ्रूट या वेजिटेबल्स जल्दी ख़राब हो जाती हैं दूसरी कन्वेंशनल वन से। यानी कि जो अगर हम अपने दूसरे फ्रूट्स जो हैं जिनमें हम फर्टिलाइजर यूज़ करते हैं या हर्बिसाइड्स पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं उनकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा होती है, और ये जो ऑर्गेनिक फ्रूट्स या ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स होती हैं इनमें प्रजर्वेटिव या वैक्सीन को यूज़ नहीं होता, इसलिए इनकी जो लाइफ है शेल्फ लाइफ कम होती है। अगर किसी कोई लोग होते हैं उनको एलर्जीज होती हैं फूड से, वो आमतौर पर ऑर्गेनिक फूड ही खाते हैं। ऑर्गेनिक फार्म्स जो होते हैं वे आमतौर पर छोटे होते हैं देन कन्वेंशनल वंस। कन्वेंशनल वंस का मतलब आमतौर पर जो खेत होते हैं बड़े होते हैं पर वो ऑर्गेनिक नहीं होते, वो इनऑर्गेनिक फूड को प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि वो पेस्टिसाइड भी यूज़ करते हैं, हर्बिसाइड, हर तरह की चीज़ें दूसरी यूज़ करते हैं। और जो ऑर्गेनिक फार्म्स होते हैं उनमें जो प्रोडक्शन होती है उसमें भी टाइम ज़्यादा लगता है, क्रॉप्स को प्रोड्यूस करने में ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि ये जो ऑर्गेनिक फार्म्स होते हैं ये अपनी क्रॉप्स पर केमिकल्स को यूज़ करने के लिए नहीं करते, आमतौर पर बहुत ही कम करते हैं, और ग्रोथ हार्मोन्स को भी ये नहीं यूज़ करते। नेक्स्ट, व्हाट डू यू मीन बाय हार्वेस्टिंग? आंसर, व्हेन क्रॉप्स गेट मैच्योर्ड दे यूजुअली टर्न येलो और गोल्डन और ब्राउन। दिस इज द टाइम व्हेन क्रॉप्स शुड बी कट। हार्वेस्टिंग इज द प्रोसेस ऑफ कटिंग एंड गैदरिंग ऑफ द क्रॉप After it is matured. Harvesting is either done manually by a sickle or by a machine called harvester.
Big farmers use huge machines known as combines, which do both harvesting and threshing. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि हार्वेस्टिंग किसे कहते हैं? जब क्रॉप्स मच्योर हो जाती हैं, यानी कि वो तैयार हो गई है फसल, अगर तो उसका रंग जो है आमतौर पर येलो हो जाता है या गोल्डन हो जाता है या ब्राउन हो जाता है। ये वह समय होता है जबकि क्रॉप को कट कर लेना चाहिए, यानी कि खेत से उठा लेना चाहिए हमें। हार्वेस्टिंग किसे कहते हैं? हार्वेस्टिंग वह प्रोसेस है जिसमें हम क्रॉप को खेतों से कट करते हैं और उस क्रॉप को इकट्ठा कर लेते हैं जबकि फसल जो है वो तैयार हो जाती है। ये जो कटिंग होती है क्रॉप्स की, ये मैन्युअली भी हो सकती है। वो कैसे हो सकती है? इसके लिए हम सिकल को भी यूज कर सकते हैं, या हम इसके लिए जो हार्वेस्टिंग मशीन है उसको भी यूज कर सकते हैं। और बड़े बड़े फार्मर जो होते हैं जिनके पास काफी पैसा होता है, वो जो होता है वो कंबाइन्स को भी यूज कर सकते हैं। जो ये जो कंबाइन होती है, ये हार्वेस्टिंग और थ्रेशिंग दोनों का काम करती है। नेक्स्ट, व्हाट आर वीड्स? हाउ द सीड्स ऑफ वीड्स स्प्रेड? व्हाई देयर रिमूवल इज नेसेसरी? आंसर, द अनवांटेड प्लांट्स इन द फील्ड्स आर कॉल्ड वीड्स। सीड्स ऑफ दीस वीड्स स्प्रेड थ्रू द एजेंसीज लाइक एयर, वाटर, बर्ड्स एंड अदर एनिमल्स। वीड्स शेयर वाटर, सनलाइट, स्पेस, न्यूट्रिएंट्स विद द क्रॉप प्लांट्स, थस दे कंपीट विद द क्रॉप प्लांट्स। Therefore, their removal is necessary. Otherwise, crop plants do not get sufficient space, water, sunlight, and nutrient to grow healthier. Weeds are weeded out either by hand or with the help of an implement called hoe. The chemicals used to kill the weeds are known as weedicides. The weeds usually don't damage the crop. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि वीड्स किसे कहते हैं? इनके जो बीज हैं वे कैसे स्प्रेड हो जाते हैं, क्योंकि हम तो इनको इनके बीज को स्प्रेड नहीं करते, जो कैसे स्प्रेड हो जाते हैं, ये खेतों में कैसे आ जाते हैं, और इनकी रिमूवल यानी कि इनको उखाड़ना क्यों जरूरी है? जो हमारे खेतों में या घर में गमलों में इधर उधर जो अनवांटेड प्लांट्स या जंगली जड़ी बूटी ग्रो हो जाती है उसको वीड्स कहते हैं। अब क्वेश्चन है कि इनके सीड्स कहाँ से आते हैं? अगर सपोज करो तेज हवा चलती है तो हो सकता है उस हवा के साथ ये बिखर जाए। सपोज करो वाटर फ्लो कर रहा है तो उसके साथ इसके बीज किसी दूसरी जगह पर चले जाए। ये भी हो सकता है कि बर्ड्स जो अपनी चोंच के साथ ये बीज दूसरी जगह पर ले जाए, या एनिमल्स इन जो वीड्स हैं इनको खा लें और दूसरी जगह पर जाकर फेंक दें। इस तरह ये एयर द्वारा, वाटर द्वारा, बर्ड्स या एनिमल्स के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पर स्प्रेड हो जाते हैं। ये वीड्स क्या करते हैं? वीड्स जो होते हैं ये क्रॉप प्लांट्स के साथ साथ में ग्रो करते हैं, और जो हमारे क्रॉप प्लांट्स हैं उनको भी स्पेस चाहिए, सनलाइट चाहिए, वाटर चाहिए। ये जो वीड्स होते हैं उनके साथ इन सभी चीजों को शेयर करना शुरू कर देते हैं, जिससे कि इनको रिमूव करना वीड्स को जरूरी हो जाता है। अगर हम इनको रिमूव नहीं करते वीड्स को, तो जो हमारी क्रॉप प्लांट्स, जो हमने खुद प्लांट्स को उगाया होता है या ग्रो किया होता है, उनको सफिशिएंट स्पेस नहीं मिलती, उनको प्रॉपर वाटर नहीं मिलता। हो सकता है जो वीड्स हैं वो काफ़ी बड़े हो जाएं और हमारे प्लांट्स को प्रॉपर सनलाइट ना मिले, और सॉइल से जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी उनको कम मिले, वो वीड्स ज़्यादा जो है उनका शेयर ले जाएं न्यूट्रिएंट्स का। ये जो वीड्स हैं इनको हम हाथ से भी उखाड़ सकते हैं। अगर छोटे हैं पौधे, छोटे छोटे, तो हो सकता है हम हाथों में ग्लास डालकर उनको उखेड़ लें, या एक इम्प्लीमेंट होता है लोहे का, उसके ऊपर लकड़ी का लगा होता है तो उसको होए कहते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, या कुछ केमिकल्स होते हैं जिनको वीडिसाइड्स कहते हैं, उनको भी यूज करके हम वीड्स को खत्म कर सकते हैं। आमतौर पर जो वीड्स होते हैं ये हमारी फसल को खराब नहीं करते। What do you mean by winnowing? Answer: Winnowing is an agricultural method developed by ancient cultures for separating grain from chaff with the help of the wind. Due to the wind, the lighter chaff flies away and the heavier grains fall down. In this process, a winnowing fan or winnowing machine or a tool called winnowing fork may also be used. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि विनोइंग किसे कहते हैं? पुराने समय से ग्रेन को चेफ से अलग करने के लिए
ये जो मेथड है ये यूज किया जा रहा है, इसमें विंड की सहायता ली जा रही जाती है, मतलब कि ग्रेन को चैफ से अलग करने के लिए विंड की हेल्प ली जाती है। आप यहाँ पहले पिक्चर में देख सकते हैं कि ग्रेन को हवा में उछाला जा रहा है ऐसे ऐसे, और क्या हो रहा है, हवा के फ्लो से जो हल्का चैफ है वो अलग हो रहा है और मेन जो ग्रेन है वो नीचे गिर रहा है। ये होता क्या है ग्रेन और चैफ, ये सपोज करो ये ग्रेन है, इसके ऊपर हल्की सी परत होती है चैफ की, ये हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया, और ये जो हल्की परत होती है जिसको हस्क भी कहते हैं, अगर हम विनोइंग करते हैं हवा में उछालते हैं तो इससे क्या होता है, ये जो हल्की परत हल्का छिलका होता है ये उतर जाता है, ठीक है। ये जो विंड होती है इसके कारण जो लाइटर चैफ है वे हवा से उड़ जाता है, और जो मेन ग्रेन है वो हैवियर होने के कारण अपने सामने जो सॉइल होते हैं वहां पर गिर जाता है। इस प्रोसेस में हम विनोइंग फैन को भी यूज कर सकते हैं, या एक विनोइंग फार्क होती है, ये फिडोर फार्क है, इसको भी यूज किया जाता है, या विनोइंग मशीन आजकल आ गई है, इनको भी यूज किया जा सकता है। 15th question is, what do you mean by granaries? Answer: granaries are the storehouses where threshed grains are stored. Storage losses can be high due to fungi, bacteria, insects, rodents, and improper storage techniques, etc. अब हमारे सामने क्वेश्चन है कि ग्रेनरीज किसे कहते हैं? अगर आपने कभी नेशनल हाईवे या मेन रोड्स पर गए हो तो आप कभी वे साइड यानी कि खेतों में कभी देखें तो आपको इस जैसे पिक्चर्स आम ही आपको खेतों में दिखाई देगी। ये क्या होते हैं, ये एक स्टोर हाउसेज होते हैं जहाँ पर फ्रेश ग्रीन्स को स्टोर किया जाता है। ये अगर हम इसको स्टोर भी करते हैं, सपोज करो वीट वगैरह हो गया उसको स्टोर भी करते हैं, तो उसमें भी कई बार लॉसेस होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि ये जो ग्रीन्स होते हैं उनको फंजाई पड़ सकती है, बैक्टीरिया के कारण इंसेक्ट्स आ सकते हैं, या रोडेंट्स चूहे वगैरह भी आ सकते हैं, और प्रॉपर टेक्निक्स जो होती हैं कई बार स्टोरेज की नहीं होती। ये जो है आजकल मॉडर्न टेक्निक्स जो हैं स्टोरेज की आ गई है, बड़े बड़े स्टील के प्लांट्स या कोई दूसरे स्ट्रक्चर बनाए जाते हैं और उनमें जो है इन थ्रेश ग्रीन्स को स्टोर किया जाता है। इफ़ यू लाइक अवर वीडियो प्लीज लाइक शेयर and subscribe our channel. Thank you.